हेलो गाइस, आज हम लोग जा रहे हैं एक माइक्रोवेव की कंप्लेन पे जिसका हमें टच पैड चेंज करना है। और यही माइक्रोवेव है जिसका ऑन ऑफ बटन नहीं वर्क कर रहा था, जिसके बाद हम लोग इसे खोल लेते हैं और देखिए इसमें कितनी सारी गंदगी निकली है, कीड़े मकोड़े निकले हैं। और ये अपने साथ हम नया टच पैड लेके आए थे और ये पुराना टच पैड था, यही हम लोग को हटाना है और नया इंस्टॉल करना है इसमें। जिसके बाद हम लोग इसका टच पैड निकाल देते हैं, बहुत ग्लू लगा रहता है तो उसमें मेहनत लगती है थोड़ा। फिर उसके बाद देखिए इसमें हम लोग नया टच पैड इंस्टॉल कर दिए, कितना खूबसूरत लग रहा है। और जैसे ही कस्टमर को मैं चेक कराने जाता हूँ उतने में ही लाइट चली जाती है और हमारा काम कंप्लीट हो गया था। तो हम लोग कस्टमर से अपना चार्ज लेते हैं और काम को ओके करते हैं।